एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल X24 मेडिसन। दोस्तों, मैं आपका साथी सुहेब इश्तियाक और मैं आपके लिए आज लेकर आया हूँ एक आयुर्वेदिक कफ सिरप झंडू का, जिसे हम झंडू कफ सिरप के नाम से जानते हैं। चलो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हमारे पास केवल 100 ml का उपलब्ध है और जिसका मार्केट मूल्य 90 रुपये है, यानी कि 90। दोस्तों, ये काफ़ी अच्छा कफ सिरप है, तुरंत और लंबी राहत देता है। जिसके अंदर तुलसी, हरिद्रा, सौंठ, बनस्पा, लांगवा, मधु, ये प्योर आयुर्वेदिक तत्वों से बना है। और ये हर तरह की, चाहे सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो, ये सभी में बहुत ही अच्छा काम करता है और जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। दोस्तों, झंडू कंपनी को तो आप जानते ही होंगे शायद, और इसी का ये एक कफ सिरप ब्रांड है जो कि बढ़िया है और हर तरह की खांसी में काम करता है। इसका इस्तेमाल आप बच्चों के लिए भी कर सकते हैं क्योंकि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दोस्तों, ये जो है सूखी खांसी, मलगम वाली हो, हर प्रकार की खांसी में, गले की खराश, हर चीज़ में ये बहुत ही अच्छा काम करती है, जो कि प्योर आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों की बनी हुई झंडू का कफ सिरप। दोस्तों, इसका 100 ml का मार्केट मूल्य 90 रुपये है। और अगर आपको ये हमारी छोटी सी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। धन्यवाद।